नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई तीर्थशाला यूट्यूब चैनल। और चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को आप विश्वास कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और हम पर विश्वास कर लीजिए। हम आपको यहां पर बताने जा रहे हैं हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अंदर जो कंप्यूटर ऑपरेटर पदों का जो हार्ट्रॉन के अंदर एग्जाम होना है। पहले बता दें आपको, ये हार्ट्रॉन IDDC हार्ट्रॉन सेंटर कहाँ पर है। एक कैंट अम्बाला कैंट के अंदर है। अगर आप सिटी में जाते हैं, सिटी बस स्टैंड पर वहाँ बाहर चौक पे उतरोगे तो वहाँ से आपको ऑटो मिल जाएंगे, ठीक है। और वहाँ से आप आगे चले जाओगे, आपको वो उतार देंगे डायरेक्ट यहाँ पर अम्बाला कैंट के अंदर। अम्बाला कैंट में आपको उतार देंगे। उसके बाद फिर आप या तो पैदल चल सकते हो या वहाँ से फिर ऑटो ले सकते हो। हार्ट्रॉन IDDC का जो स्थान है यहाँ पर आपका एग्जाम है। यहाँ पर 12 सितंबर को फ्राइडे रहेगा। रिपोर्टिंग टाइम 10 बजे है, 10:30 बजे, और 10:30 बजे के बाद कोई एंट्री नहीं। एग्जाम आपका 11 बजे स्टार्ट हो जाएगा। कैटेगरी नंबर 64 है। अब कैसे तैयारी करनी है आपको पता नहीं है तो हम आपको बताने जा रहे हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर पद के लिए भाई जो एडवर्टीजमेंट 12/2019 कैटेगरी नंबर 64 है उसका टाइपिंग टेस्ट होना है। जो बच्चे पास हो चुके हैं, आप ध्यान से सुनो पूरी बात। पहला जो स्टेप रहेगा, अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि संख्याओं को पैराग्राफ प्रश्न पत्र यानी कि आपको एक पेज दिया जाएगा, उसमें से देख के आपने टाइप करना है। और 10 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, यानी कि जैसे आप MS वर्ड में टाइप करते हो किताब से देख के, ऐसे आपको एक पेज दिया जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइपिंग नोट्स है हार्ट्रॉन के, वो आप डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइपिंग सॉफ्टवेयर है, आप उसमें टाइमर भर के टाइप कर सकते हो, ठीक है। नोट्स पेड रहेंगे और वहां पर आपको बैक स्पेस की अनुमति, यानी कि आप बैक स्पेस यूज कर सकते हो। और जब पैरा पूरा कर लेते हो 10 मिनट के अंदर, 10 मिनट से पहले अब मान लो आपका पैरा पूरा हो गया तो आपको दोबारा टाइप नहीं करना उसको, ठीक है। इस बात का ध्यान करें, दोबारा टाइप नहीं करना आपने उसको। अगर दोबारा आपने टाइप करना शुरू कर दिया तो आपकी गलती मानी जाएगी। ये ओनली HSSC यानी कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन के लिए बता रहा हूँ मैं। यहाँ पर जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला अभी 22 सितंबर को, दोबारा से सुन लो। आपको एक पेज दिया जाएगा, उस पेज से देख के आपने टाइपिंग करना है। 10 मिनट आपका टाइमिंग रहेगा, 10 मिनट आपने टाइप करनी है। और आप उसमें बैक स्पेस यूज कर सकते हो। पैराग्राफ पूरा खत्म हो जाता है, मान लो आपने 5 मिनट में पूरा कर दिया, आपके 10 मिनट रह गई, 5 मिनट बच गई, तो आपको दोबारा टाइप नहीं करना, उसको खाली देखो। अगर कोई मिस्टेक आपको लगती है तो आप उसको ठीक कर लो, ठीक है। और आपकी जो गलती वहां पे रहेगी, टेस्ट पैस जो आपका टेस्ट टाइपिंग टेस्ट होगा अंग्रेजी लैंग्वेज में होगा, नहीं इंग्लिश में आपको टाइपिंग टेस्ट देना है। हिंदी में नहीं होगा, ओनली इंग्लिश में होगा। आपकी स्पीड आपको बता दें 30 वर्ड पर मिनट आपकी आनी चाहिए, यानी कि प्रति घंटा 8000 की गति से डाटा पंचिंग आपने करनी है, ठीक है। यानी कि 30 वर्ड पर मिनट आपने लिखने वहां पर। और किसी शब्द का अंक का प्रत्येक, यानी कि अगर आपने कोई भी शब्द छोड़ दिया तो उसका आपका 1 नंबर कट जाएगा। और किसी वर्ड को आपने गलत जगह पर लिख दिया जहां पर नहीं आना चाहिए, उसका भी 1 नंबर कटेगा। आपने कोमा लगाना छोड़ दिया, फुल स्टॉप लगाना छोड़ दिया, किसी अक्षर को छोटा बड़ा कर दिया तो आपका एक गलती माना जाएगा। हर गलती का 1 नंबर आपका कट जाएगा, इनके एक गलती आपकी मानी जाएगी। जैसे आपने फुल स्टॉप नहीं लगाया, पूर्ण विराम नहीं लगाया तो आपकी ये गलती है। यदि आपने गलत वर्ड लिख दिया, वर्तनी गलत शब्द लिख दिए तो एक गलती गिनी जाएगी। इनके वर्ड आपने गलत लिख दिया, या आपने जैसे जो सब एक स्पेस देना होता है आपने एक की जगह 2 स्पेस दे दिए तो भी आपकी एक गलती मानी जाएगी। इस चीज को आप ध्यान रखें, ठीक है। तो आपकी 10 मिनट आपको मिलेगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। आप आराम से टाइप कर सकते हो। कहीं सोचो 10 मिनट में पूरा पैरा करना है तो आपने थोड़ी सी भी गलती नहीं करनी है। और देख सकते हैं आप यहाँ पर, अगर आप टाइपिंग टेस्ट में फेल हो गए तो भाई आगे के लिए फेल हो जाएगा। अगर आपको ये भी बता दूं, अगर आपकी स्पीड कम आती है तो आपको वहीं पर ही डिस्क्वालीफाइड दिखा दिया जाएगा, ये भी आप सोच लो। हार्ट्रॉन ऐसे एक प्रत्येक संस्था, वहाँ पर किसी की सिफारिश नहीं चलती। आप किसी की सिफारिश लगवाने की कोशिश ना करें मेरे भाई, ठीक है। अगर आपने पता है तो आपको कैसे टाइपिंग, आपको अगर आपका कोई तरीका आपको लग रहा है कि ऐसे टाइपिंग नहीं कर रहे जैसे आप बता रहे तो आप कमेंट में अपनी राय दे सकते हैं।
लेकिन जो मेरे हिसाब से मैंने पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा है तो वहाँ पर आपको एक पेज दिया जाएगा, उसके अनुसार आपको टाइप करना है। बैक स्पेस बिंदास यूज कर सकते हो। 10 मिनट बहुत है मेरे भाई। आपको 8000 गति से लिखना है डाटा पैचिंग, तो बहुत कम स्पीड है ये तो। 10 मिनट में बड़ी आसानी से पास हो जाएगा मेरे भाई, मैं आपको बता दूं। टाइपिंग करना शुरू कर दो। कुछ भी नहीं आता मुझे बताओ, कमेंट करो, क्योंकि हमारा चैनल स्पेशल हार्टून की तैयारी करवाने के लिए बना हुआ है। हमारे बच्चे हार्टून में डाटा एंट्री ऑपरेटर, प्रोग्रामर सब जगह लगते हैं। तो आपका तो छोटा सा टेस्ट है, ये तो नामात्र टेस्ट है। अगर हमारे हार्टून वाले स्टूडेंट इसको रात को उठ के भी 12 बजे भी अगर बिठा लो टाइपिंग तो भी क्लियर कर देंगे। तो आपने डरना नहीं है, आप इसे टाइपिंग शुरू कर दो। कुछ पूछना तो कमेंट करो, आपके पास 3-4 दिन बचे हैं और तो टेस्ट की तैयारी करो बिंदास, ठीक है। कुछ और पूछना तो आप हमें कमेंट करो, और आपका एक अगर लिस्ट में नाम है तो हमें कमेंट अवश्य करना है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ताकि जिन भाइयों ने डाटा एंड इसका कंप्यूटर ऑपरेटर का टाइपिंग टेस्ट देना उन तक ये वीडियो जाए और वो अच्छे से तैयारी करें। मैं चाहता हूं जो भी बच्चा इसमें रोल नंबर है हमारे वीडियो देख रहा है वो फेल नहीं हो सकता भाई किसी भी हालात में। वीडियो को शेयर करें।